बिल्ल रिहिम्लैक्म वरमि वर्का नाजीन अढ़ाई हज़ार क़ल मसीह कहा जाता है कि एक औरत के मुँह और बिल्ली के धड़ की एक बहुत बड़ी बला जिसे सिफिंग्स कहा जाता था वो इंसानों से ये पहली पूछती फिरती थी कि वो कौन सी मखलूक़ है जो सुबह को चार पाँव पे दोपहर को दो पाँव पे और शाम को तीन पाँव पे या टांगों पे चलती है लामाला जो समझने वाले थे उन्होंने इसका जवाब दिया कि इंसान इंसान जब छोटा होता है बच्चा होता है तो वो चार पाँव के ऊपर लुढ़कता है जवान होता है तो वो जाहिर है दोनों टांगों के ऊपर और जब बूढ़ा हो जाता है तो साथ लाठी भी शामिल हो जाती है बात यह है कि इंसान की जो ज़िंदगी है ये बचपन से लेके बुढ़ापे तक बहुत खूबसूरत और बहुत आपने अंदर ख़ूबियाँ और कुछ चैलेंजेस लिए हुए हैं अगर इंसान रूब सेहत रहे और गुरबत और फैसिलिटी और जो जो सहूलतें होती हैं उनका उनकी कमी ना हो बुनियादी सहूलतें है जो हैं तो ज़िंदगी बहरहाल बड़ी ख़ूबसूरत होती है हमारे यहाँ पाकिस्तान में आ, मसला यह है कि हम ऐज से मुतल उम्र से मुतलक हमारे यहाँ कई किस्म के जो तोहमात और तसुबात पाए जाते हैं बचपन में जबकि बच्चे का सीखने का एक दौर होता है और चाहिए ये होता है कि वो अपना जब स्कूल जाए तो खुद बैग तैयार करे, खुद कपड़े पहने खुद जूते जो हैं ये ये हमारे आजकल के जो मॉडर्न सइकेट्रिस्ट या एजुकेशनिस्ट हैं वो ये कहते हैं तो एक तो हम बच्चे को उन चीज़ों का आदि नहीं होने देते जब इंसान जवान होता है तो हम कहते हैं जी इसके खेलने कूदने के दिन है जबकि उसको एक ज़िंदगी से नब्जा आज माँ होने के लिए बहुत कुछ सीखना है चालीस साल की उम्र से ऊपर जाता है तो हम कहते हैं जी अब इसने क्या शादी करनी क्या तालीम हासिल करनी क्या सीखना सिखाना और पचास से ज़रा ऊपर जाए तो हम कहते हैं अब ये ये जो है ना ये रिटायर्ड हो गया है जबकि आप देखेंगे जो मगरबी माशरे हैं वहाँ पर जो असल ज़िंदगी शुरू होती है वो इसी चालीस और पचास की दिहाई में एक ऐसी हमवार जिंदगी और मैं समझता हूँ कुछ कदर बेहतर और मनतकी किस्म की ज़िंदगी जो है उसका आगाज़ होता है जबकि हमारे यहाँ उस वक़्त लोगों के बारे में जो उम्र से थोड़े से आगे चले जाते हैं तसुबात शुरू हो जाते हैं देखिए इंसान जब तक ज़िंदा रहता है अपने बचपन से लेके बुढ़ापे की आखिरी मंजलू तक उसके अंदर उसके ख्वाब उसकी ख्वाहिशें और उसकी जो जज्बा तमीर है वो उसके अंदर हमेशा ज़िंदा रहता है मेरे ए, मेरे दोस्त हैं उनकी दादी है माशाल्लाह उनकी उम्र जो है पचानवे साल हो, हो चुकी है वो अपने सामने तीन जनरेशन्स की शादियाँ देख चुकी हैं लेकिन अब उसे अब चौथी जनरेशन की शादियाँ देखने का भी उसके अंदर एक ख्वाहिश है कि माशाला वो रुब सेहत है एक दिन मेरा सामना एक अपनी कोलीग से हुआ यहाँ पर जिसके कुछ अर्सा पहला वो पहले से वो बहुत सारे स्ट्रेस का शिकार जो है वो रही और मैंने देखा कि बिखरे हुए बार और सिलवटू वाला लबास और काफ़ी थकी थकी महसूस और ये जब मैंने पूछा जी क्या हाल है उन्होंने कहा जी क्या हाल होना है ज़िंदगी जो है वो इख्ताम पजीर है हालाँकि उसकी एज जो है वो पैंतीस से चालीस के दरमियान है और वो मैंने देखा कि वो शॉपिंग करके आई हुई थी और जब मैंने झाँका उसकी गाड़ी तो वो सामान से भरी हुई थी तो मैंने उसे कहा कि जो आपकी गाड़ी के अंदर सामान है उससे लगता नहीं कि आप ज़िंदगी से इस कदर बेजार हैं जिस कदर आप इस, इसका इज़हार करें यहाँ पे मैंने देखा है यूरोप में और नॉर्थ अमेरिका में देखा है कि जो ज़्यादा बड़ी उम्र के लोग हैं वो ज़्यादा शौक से लाटरियाँ ख़रीदते हैं ठीक ना उनके जेन में है कि अब शायद अब उनके हाथ कोई बहुत सारी रकम आ जाए तो पता नहीं अब वो कौन से उनके ख़्यालत हैं और ख्वाब हैं जो अधूरे रह गए हैं जो वो पूरा करना चाहते हैं इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि इंसान जो है वो वो एक ख़ास उम्र के बाद जो है उसकी कोई प्रैक्टिकल लाइफ या उसकी ज़िंदगी का जो आ, के अंदर जो ख़ूबसूरती और जो एंटरटेनमेंट है और उसकी जो ज़िंदा और खुशदिली की ख्वाहिश है ये ख़त्म हो जाती है इंसान अगर बिस्तर मर्द भी पर भी पड़ा हो तो वो फिर भी कुछ ख्वाब ऐसे हैं जिनकी ताबीर देखना चाहता है वो हमें ये अपने रवैया ज़रूर बदलना चाहिए ऐसे आ, लोगों के हवाले से जो थोड़ी सी बड़ी उम्र में चले जाते हैं कि शायद अब इन्हें खुशी की जरूरत नहीं है शायद इन्हें एंटरटेनमेंट की जरूरत नहीं है हमारे कहा जाता है जी अब आप अल्लाह अल्लाह करें अल्लाह अल्लाह तो सबको ही करना है अल्लाह ताला की नीमतों पे शुक्र अदा करना उसकी इबादत करना वो बचपन से लेके उम्र के आखिरी हिस्से तक है लेकिन जब तक आप जिंदा हैं रूब सेहत हैं आपके पास आपके हालात अच्छे हैं और किसी बहुत बड़ी महरूमी का शिकार नहीं है और अगर हैं भी आपका हक हाँ है ज़िंदगी की खुशियों पर जिंदगी को इंजॉय करने पर और अपने ख्वाबों की ताबीर ढूँढने पर हज़रत गालब का एक शेर याद आता है आप कहते हैं गो हाथ को जुमबश नहीं आँखों में तो दम है रहने दो अभी सागरों मीना मेरे आगे व रहमतुल्लाहि व बरकात पाकिस्तान 是的吧？